तो आज मैं अनबॉक्स कर रही हूँ ऐसा प्रोडक्ट जो कि आपके घर और ऑफिस के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो कुछ दिन पहले मेरे पापा एक पोस्टर सीनरी लाए थे जिसे हमें वॉल पे हैंग तो करना था, पर हम वॉल पे होल नहीं करना चाहते थे। फिर मुझे इस प्रोडक्ट के बारे में याद आया, मैंने फटाक से मीशो से ये प्रोडक्ट ऑर्डर कर दिया और मुझे रिसीव हो चुका है। ये मैंने वॉल हुक्स ऑर्डर किए हैं जो की काफी अच्छी क्वालिटी के रिसीव हुए हैं। ये 125 रुपीज की 20 पीसेस आपको रिसीव होंगे। इसमें आपको 10 पीसेस जो है वो हैंगिंग हुक्स मिलेंगे, बाकी के 10 पीसेस जो वॉच एंड पोस्टर वगैरह को हैंग करने में यूज होते हैं उसके लिए आपको मिल जाएगा। इसको यूज करना बहुत इजी है। इसके लिए आपको जो बैक में इसके स्टिकर लगा रहता है वो आपको रिमूव कर देना है और उसको वॉल पे स्टिक कर देना है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।